Hayır ama vay. ये तो मसला ही है डरने वाला कि करेंगे क्या। हाँ ये वो उसने बिस्तर में से उठ के आया। तो मैंने देखा यार वो मैं देख रहा हूँ वो ऊपर वाला ये वाला नहीं लगता है ये कुंडी नहीं लगती उसको जोर से मगर ये तो बंद करना चाहिए जोर से पक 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 कोई मैसेज सट इलियास हाँ इलियास हाँ कर रहे आ रहे रखो बंद दरवाजा उधर। मुझे ऊपर कॉल किया ना पता है करने इससे भागा हूँ सब देखना ऑफिस के सर क्या हाल है। और चलो कोई बात नहीं रहो उधर ही टेंशन मत ले बैठो आराम से। हम है ना इधर ही हम इधर ही है ना बैठो आराम से बैठो बैठो आराम से। हाँ क्या बोला यश ये डरता है यार क्या करेंगे ये डरता आदमी है इधर का टोटा है यार खड़ा में छोड़ो ये वाला ये भी गया इधर ही गए थे ना ये माय गॉड। हाँ हो हाँ इधर है तो दूसरा कहाँ है खोलो इसको ट्राई अंदर रख दो वहाँ पे नीचे वहाँ पे ना ये तो एम खोलिए हाँ वो है ना टूटा चलो यहाँ पर हो रही है ये दरवाजा बंद करो ये दरवाजा गाड़ी और रखो बंद है दरवाजा। अब महीना खोल दूँ वो अच्छी बड़े रूम ये जी ओ मोगा यहाँ का हो वापस जिगर बांध यार। अरे हराम खोर क्या हो गया तेरे को कर ये बांधा अपरी गो हाँ ना यार खत्म गई खेली अल्लाह ये चलमुत ये पेज हमें ये दार पुट बोन ये ब्राक ये योर बोन कन ये दारा हाँ तो वन प्रॉब्लम दौर ये सही बोन से ओ ये लगे बोन फर्स्ट फ्लोर हाँ ये अस पक